हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम यहाँ पर लेकर आएंगे मैंगो शेक। मैंगो शेक तो आपने बहुत पिया है, बट हमने ये बनाया है मावा के साथ। मावा मैंगो शेक हमने यहाँ पे बनाया है। बहुत ही कम टाइम में ये बन जाता है मैंगो शेक, और गर्मी के मौसम में बहुत पसंद करा जाता है। और मैंगो तो सबका ही फेवरेट होता है, और शेक सभी लोग पीते हैं। तो आइए देख लेते हैं हमने किस तरीके से इसको बनाया है। हमने यहाँ पर ले लिया है आम, यहाँ पे हमने ले लिए हैं दो बड़े आम, जिनको हम पीसेस में कट कर लेंगे। ये देखें, पीसेस में कट कर लेंगे अपने मैंगोस को। देन इसके बाद हम इसका बना लेंगे पेस्ट, ग्राइंड कर लेंगे हम इसको। हमने यहाँ पर ऐड कर लिया है मावा। ये हमारा फ्रीज़र में रखा हुआ था मावा, इसलिए इस तरीके से हो रहा है। ये देखें, हम इसको अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, हमारा जो है मावा और जो मैंगो था, दोनों मिक्स हो गया अच्छी तरीके से। इसको हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए कितना थिक बना है। हमने इसके अंदर मिल्क ऐड नहीं करा है, ना ही हमने इसके अंदर शुगर ऐड करी है। सिर्फ हमने मैंगो और मावा को हमने जो है ग्राइंड कर लिया है, और हम यहाँ पे बाकी का बचा हुआ जो मैंगोज और मावा है वो ले लेंगे। यहाँ पर हम शुगर ऐड कर लेंगे। शुगर अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट ले लें। आपको जितना मीठा पसंद हो आप उतनी शुगर ऐड कर सकते हैं। हमें जितनी शुगर ऐड करनी है, जितना मीठा पसंद है, हम उस हिसाब से हम ऐड कर रहे हैं। ये देखें, सारा जो बाकी का था हमने उसको भी ग्राइंड कर लिया है। उसको अभी हमने अच्छी तरीके से पेस्ट बना लिया है। ये देखें, हमारा सारा रेडी हो चुका है। हमने बिल्कुल मिल्क ऐड नहीं करा है, क्योंकि हमने यहाँ पे मावा ऐड करा है, तो मिल्क ऐड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बहुत इसका यमी सा टेस्ट आया था। हम यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निश कर लेंगे, बादाम के साथ हम इसको गार्निश कर लेंगे। बहुत ही यमी सा ये हमारा बन के मैंगो शेक रेडी हो चुका है। आप इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें, आई एम श्योर आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। अगर मावा ना हो तो आप मलाई के साथ भी बना सकते हैं। बहुत अच्छा इसका स्मूदी सा टेस्ट आता है, बहुत ही यमी फ्लेवर आएगा। आप इसका ज़रूर ट्राई करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय बाय, थैंक यू सो मच। I remember when we were staring photos.